कपड़े धोने के लिए तो वॉशिंग मशीन का इस्तेमाल हर कोई करता है, लेकिन अब इंसानों की सफाई के लिए भी वॉशिंग मशीन इस्तेमाल होगी। यही नहीं, सफाई के साथ साथ ये मशीन आपके दिलो दिमाग को भी सुकून पहुंचाएगी। ये इजाद 1970 की अल्ट्रासोनिक बात का जदीद वर्जन है। जापान के शहर ओसाका की कंपनी साइंसको ने जंगी हथियारों की टेक्नोलॉजी से मुतासिर होकर इस इंसानी वॉशिंग मशीन की इजाद की है, जो 15 मिनट में नहाने का नया तजुर्बा पेश करती है। इस मशीन में मौजूद AI सिस्टम आपके दिल की धड़कन और जज्बाती कैफियत को महसूस कर सकता है और पानी की गर्मी और मनाजिर को आपके मूड के मुताबिक ढालता है। दिलचस्प बात यह है कि 2025 में ये मशीन घरों में भी इस्तेमाल के लिए दस्तयाब होगी।